अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हमारे पास ये एक एलसीडी है, रिपेयर होने के लिए आई है। ये देख लें। इसमें फ़ॉल्ट ये है कि जब हम इसे ये पावर दी हुई है, ये मैं रिमोट से आपको ऑन करके चेक करवाता हूँ। ये देख, ये ऑन हो चुकी है, लेकिन इसमें लाइट नहीं आ रही, डिस्प्ले नहीं आ रहा। ये मैं फिर इसको ऑफ़ करता हूँ। ये रेड लाइट इंडिकेटर ऑन हो चुका है। ये देखें, ये ऑन होगी, हल्का सा डिस्प्ले शो होता है। तो एलसीडी ऑन होने की हो जाती है, लेकिन इसमें लाइट नहीं आ रही, डिस्प्ले नहीं आ रहा। तो दोस्तों, मैं मोहम्मद नदीम और मेरे चैनल का नाम है नदीम इलेक्ट्रॉनिक। सब्सक्राइब करें, घंटी वाले बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। अब हम इसे खोलते हैं और इसको देखते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है और रिपेयर करते हैं। आप दोस्तों को भी दिखाते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट है। तो मैं मोबाइल कैमरा सेट कर लेता हूँ और इसे ओपन करते हैं। देखो दोस्तों, मैंने इसका कवर उतार लिया है, नट बोल्ट इसके खोल लिए। अब हम इसका पैनल उठाते हैं और इसको देखते हैं। और इसका ये सबसे पहले पैनल वाला जैक उतारते हैं। तो ये देखे दोस्तों, इसका जो बैक लाइट का लैंप कार्ड होता है, मॉड्यूल जिसे बोलते हैं, वो जल चुका है। तो मैं इसे पैनल को बाहर पहले निकाल लूँ, फिर आपको दिखाते हैं। ये मैंने पैनल निकाल लिया बाहर। पैनल को हमने साइड पे कर दिया। तो ये देखें, इसमें ये फॉल्ट है कि इसका बैक लाइट वाला जो ये लैंप कार्ड है, ये जल चुका है। तो ये पहले किसी कारीगर ने रिपेयर किया। ये देखें, ये सप्लाई भी बिल्कुल ऐसे ही पड़ी है। तो किसी हिस्से से भी अटैच हो सकती है, हो सकता है इसकी वजह से ये लैंप कार्ड जला हो। तो ऐसा कोताही मत किया करें। अगर आपने एलसीडी रिपेयर करनी है तो बिल्कुल अच्छे तरीके के साथ इसको फिट करना है। तो चलें दोस्तों, ये लैंप कार्ड बाहर निकालते हैं। आया कि इसमें लैंप कार्ड का ही मसला है या फिर इस बैक लाइट भी जल चुकी है। वो तो लैंप कार्ड लगाने के बाद ही पता चलेगा। ये ब्लास्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें दूसरा लैंप कार्ड इंस्टॉल करेंगे। वो ये है, ये देख लें। इसमें अब ये इंस्टॉल करेंगे, बड़े वाला। तो पहले इसमें ये लगा हुआ था, अब इसमें ये लगाएंगे। तो चलें दोस्तों, लैंप कार्ड को किस तरह लगाया जाता है वो हम आपको दिखाते हैं। और सबसे पहले इसकी सप्लाई को हम फिट करते हैं अच्छे तरीके के साथ, ताकि ये जो हरकत कर रही है, ये भाग दौड़ रही है, ये रुक जाए। तो ये सप्लाई को हम पहले फिट करते हैं एक जगह पे। इसको यहाँ पे फिट करते हैं और आपको दिखाते हैं।
तो ये देखे दोस्तों, हमने सप्लाई को बिल्कुल परफेक्ट तरीके से फिट कर दिया। अब ये भागेगी नहीं, अच्छी तरह फिट हो गई है। अब हम अगला स्टेप, आगे का काम करते हैं। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले आपको ये देखना है कि कोई दूसरा ये लैंप कार्ड या मॉड्यूल लगाना है, तो आपको सबसे पहले ये ध्यान में रखना है कि इसके ये जैक है ना, ये सीधा लगाना है। अगर इसका जैक उल्टा लगेगा तो ये मॉड्यूल भी जल सकता है और या फिर कार्ड जल सकता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या इशू होता है। ये हमने इस तरह जैक सीधा ये लगा दिया। तो आपने सबसे पहले नीचे की तरफ ध्यान देना है। ये आपको दिखाई दे रहा है, ये VCC लिखा हुआ है वोल्टेज, और इधर लिखा हुआ है ग्राउंड। ये मैं आपको अच्छे तरीके से दिखाता हूँ, ये देख लें। जिधर रेड वायर है उधर ग्राउंड लिखा हुआ है, और जिधर ब्लैक वायर है उधर VCC लिखा हुआ है। तो ये जैक उल्टा है, सीधा नहीं है। यहाँ से सीधा लगा आपको दिखाई दे रहा है, मुझे भी दिखाई, ये देख लें, ये सीधा दिखाई दे रहा है। लेकिन इस तरह लगाएंगे या तो ये भी जलेगा और कार्ड में मसला बनेगा। तो हमने ऐसे नहीं करना, ये थोड़ा सा ध्यान करना है। इस मिस्टेक की वजह से आपका नुकसान हो सकता है। तो ये आपने सबसे बेस्ट काम जो ध्यान से ये ऐसे लगाना, ये इस जैक को उतार देना, ये लगा के देख लेना है। नीचे से सीधा है तो कोई परेशानी नहीं। ये रेड वायर ग्राउंड की तरफ आ रही है, इधर से रेड वायर करंट की तरफ लगी। तो हमने ये ये हमने जैक इस तरफ से उतार देना है। ये कार्ड की तरफ से हमने जैक को बाहर निकालना है। ये देख लें, ये सिरा है ना जो, ये हमने इसकी तरफ लगाना है। जो कार्ड की तरफ से उतारा है ना, ये हमने लगा दिया। तो ये देख लें, ये रेड वायर इस तरफ है, तो इस तरह घुमा के देख लें। ये देख लें, ये रेड वायर VCC वोल्टेज की तरफ आ गई है, और ब्लैक वायर है जो वो ग्राउंड की तरफ है। ये बिल्कुल सीधा हो चुका है। तो जब ये लैंप कार्ड आप ख़रीदते हैं तो ये जैक भी साथ ख़रीदते हैं, तो जैक की एक साइड उल्टी होती है और एक साइड सीधी होती है। तो ये आपने सीधा करना है ध्यान से। ये ब्लैक वायर आ रही है, तो ये उल्टा करके देख लें। ये देख लें, ये ब्लैक वायर ग्राउंड की तरफ है, देख सकते हैं आप। ये ब्लैक वायर ग्राउंड की तरफ है और रेड वायर VCC वोल्टेज की तरफ, सीधा सीधा हो गया। तो आगे की तरफ हमने आपको सीधा सीधा बता देता हूँ, आसानी जिसमें। यह मल्टीमीटर को आपने सेट कर देना बीप, ये देख लें, कंटिन्यूटी पे आपने मल्टीमीटर को सेट करना है। और ये एक पराड है जो ये आपने इधर ग्राउंड कर देनी है, और ये एक पराड है जो आपने सबसे पहले इधर लगानी है, इधर। ये देख लें, एक बार बीम दे के बंद हो चुका है। ये वोल्टेज की पहली पिन, ये वोल्टेज की इस तरफ, और आगे पहली भी वोल्टेज की और दूसरी भी वोल्टेज की, तीसरी ऑन ऑफ की है और चौथी एडजस्टमेंट की है, और पांचवी है ये ग्राउंड है। और ये दोनों इधर वाली दोनों ही ग्राउंड है। ये ग्राउंड है इस तरफ, और इस तरफ वोल्टेज है। बस आपने ये ध्यान रखना है। तो ये जैक है, तो ये जैक की रेड वायर जैक इस तरह लगना है, ये आप देख सकते हैं। इस तरह जैक लगना है। थोड़ा सा मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये देख, ये जो जैक है ये इसने इस तरह सीधा लगना है, इस तरह। तो ये देख, इधर वोल्टेज है और इस तरफ ग्राउंड है। ये देख, ये ग्राउंड की साइड इस तरफ आनी है। इधर एक पराड रखनी है इधर, और ऐसे चेक कर लेना, ये ग्राउंड इस तरफ आ गई। तो ये ग्राउंड इस तरफ है, ये ब्लैक वायर भी इस तरफ आ रही है। ये बिल्कुल ओके हो चुका, सीधा ये लग चुका। ग्राउंड की इस तरफ आ गई और वोल्टेज उस तरफ है। यहाँ पे बीप दे रहा था, बिल्कुल ये ओके हो गया। तो आगे चलते हैं। ये हमारा बिल्कुल क्लियर हो चुका है। यहाँ पे एक पेच लगा देते हैं।
ताकि लैंप कार्ड। तो पैनल में ये हमें जैक उतारना पड़ेगा। ये वाला पैनल में जो वायर आ रही है, ग्रिप नहीं है, वो जैक नहीं है, उसकी वायर है, तो यहाँ पे शोल्ड करना पड़ेगा। ये मैं निकाल दिया ग्रिप, और यहाँ पे हमने एक इसको पेच लगाना है। ये हमने पेच लगा दिया। तो अब हमने ये देखना है, इस ये हमने यहाँ पे शोल्ड कर दिया है। यहाँ पे वो, तो एक बात और मैं आपको बता दूं, ये मल्टीमीटर है। तो ये जो लैंप है ना, इसमें भी ग्राउंड और पॉजिटिव है। तो यहाँ पे ग्राउंड पे आपने एक प्राड रखनी है यहाँ पे, और इसको चेक करना है। यहाँ पे नहीं बीप दे रहा, यहाँ पे बीप दे रहा है। ये दोनों ग्राउंड की हैं, और ये दोनों है जो ये वोल्टेज की है। ऐसे ही हमने सीधा सीधा लगाना है। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैंने ये वायर लगा दी है। मैं आपको बता देता हूँ, ये जो रेड वायर आ रही है ना, इसके साथ ही ये एक लैदा वायर, वो छोटी है या जो भी है, उसमें ये रेड वायर है जो इसके साथ ही ये अटैच हुई है। तो ये हमने पॉजिटिव साइड पे लगा दिया। तो ये इस तरफ के दो जो पॉइंट हैं वो ग्राउंड के हैं। ये ब्लैक वायर ग्राउंड पे आ रही है, ये पॉजिटिव पे जा रही है। तो ये जैक भी हमने सीधा लगाया। तो अब हम इसकी ये हमने इसके जैक लगा दिए। तो अब हम इसके चेक करते हैं कि आया कि इसमें सप्लाई का लैंप का ही फॉल्ट था, या आगे इसकी बैक लाइट भी ख़राब हो चुकी हैं। ये हम पावर देकर इसे चेक करते हैं। मैंने पावर दे दी है, ये देख सकते हैं। तो देखें दोस्तों, ये मैंने पावर दे दी है, इंडिकेटर जल चुका है। अब मैं इसे ऑन करता हूँ। ये देखें, ये ऑन हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। ये देखें, इसमें बैक लाइट का फॉल्ट नहीं था। इसमें बैक लाइट में जो लगा होता है लैंप कार्ड मॉड्यूल, उसका ही फॉल्ट था। तो अब हमारी एलसीडी बिल्कुल ओके हो चुकी है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।